आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि अगर हड्डियों से कट-कट की आवाज़ आती है, यानी कि चलते वक्त, उठते वक्त, बैठते वक्त आपके घुटनों से, कोहनी से, हड्डियों से आवाज़ आती है, तो क्या ये कोई बीमारी है या सिर्फ एक वहम है? बहुत से लोगों को लगता है कि इस प्रकार की आवाज़ आने का मतलब है कि उनकी हड्डियाँ कमज़ोर हो चुकी है। तो आज मैं इस वीडियो में आपको यही बताने वाली हूँ, तो बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के बाजू में बेल आइकन है, उसको भी प्लीज़ प्रेस करें ताकि सारी नोटिफिकेशंस मेरे वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाए। यदि किसी बच्चे को या किशोर अवस्था में किसी की हड्डियों से आवाज़ आ रही है और उसे हड्डियों में कोई दर्द या परेशानी का अनुभव नहीं हो रहा है, तो आप निश्चिंत हो जाएं। ये कोई समस्या नहीं है, ना तो उनकी हड्डियाँ कमज़ोर है और ना ही उसे कैल्शियम की कमी है, मगर इतना ज़रूर है कि उसकी हड्डियों में वायु बहुत है। इससे हड्डियों के जोड़ों में एयर बबल्स बनते हैं और टूटते हैं, जिससे कि कट कट की आवाज़ आती है। अगर इसका इलाज सही समय पर नहीं किया जाए तो बड़े होने पर समस्या हो सकती है। तो इसी समस्या से राहत पाने के लिए मैं कुछ चीज़ें आपको बताऊंगी जिनका सेवन करने से आपको राहत मिल सकती है। मेथी दाने का सेवन हड्डियों के लिए फ़ायदेमंद होता है। इसके लिए रात को आधा चम्मच मेथी दाने पानी में भिगो दें, फिर सुबह में मेथी दाने को चबा चबा कर खाएं, साथ ही इसके पानी को भी पी लें। नियमित रूप से ऐसा करने से हड्डियों से आवाज़ आना बंद होने में मदद मिलेगी। हड्डियों से कट-कट की आवाज़ आने का मतलब ये भी हो सकता है कि उनमें लुब्रिकेंट की कमी हो गई हो। अक्सर उम्र बढ़ने के साथ साथ ये समस्या बढ़ने लगती है। इसीलिए शरीर को पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम देना बहुत ज़रूरी है। कैल्शियम के अन्य स्रोत लेने के अलावा भरपूर दूध भी पिएं। भुने चने के साथ गुड़ का सेवन शरीर के लिए बेहद फायदेमंद माना जाता है। भुने चने में कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, कैल्शियम, आयरन और विटामिन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। दिन में एक बार गुड़ और भुने हुए चने को ज़रूर खाएं। इससे हड्डियों की कमज़ोरी जो होती है वो दूर हो जाएगी और कट कट की जो आवाज़ आती है वो आना बंद हो जाएगी। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करेंगे तो सारी नोटिफिकेशंस मेरे वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो फ्रेंड्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हेल्दी खाओ, स्वस्थ रहो।